नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल हेल्थ टिप्स इन हिंदी में। दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगी कफ यानी कि खांसी को दूर करने के कुछ आसान से घरेलू उपाय। लेकिन दोस्तों, अगर आप आज पहली बार मेरे चैनल को विजिट कर रहे हैं और अभी तक इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले इसे सब्सक्राइब कर ले और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आप हमारी हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन प्राप्त करते रहें। दोस्तों, कफ यानी कि खांसी एक सामान्य प्रकार की गले में होने वाली बीमारी है जो संक्रमण से होती है। जब कभी सांस लेने की प्रक्रिया के दौरान कुछ हानिकारक बैक्टीरिया हमारी सांस नली में पहुंच जाते हैं तो हमारे शरीर में मौजूद सफेद रक्त कोशिकाएं इन हानिकारक बैक्टीरियाओं से बचने के लिए जेलीनुमा तत्व बनाते हैं, जिसे कि कफ यानी खांसी कहा जाता है। खांसी की शिकायत किसी भी उम्र के लोगों को हो सकती है, लेकिन सबसे अधिक कम उम्र के बच्चे व उम्र दराज लोगों में खासकर इस तरह की समस्याएं मिलती है। दोस्तों, खांसी के घरेलू उपचारों को जानने से पहले हम खांसी के कारणों के बारे में जान लेते हैं। मौसम में परिवर्तन होना, गर्मी के मौसम में अचानक से हवा लग जाना, इसके अलावा कई तरह की बीमारियों के होने जैसे कि टीबी, अस्थमा आदि के होने पर भी कफ की शिकायत हो सकती है। प्रदूषण, ठंडी चीजों के सेवन, तेज धूप के बाद अचानक से बारिश होने से शरीर की प्रतिरोधक क्षमता में कमी होने से भी खांसी की शिकायत हो सकती है। तो चलिए दोस्तों, अब जान लेते हैं खांसी के घरेलू उपचार। दोस्तों, वैसे तो आपको बाजार में बहुत सी दवाइयाँ मिल जाएंगी, पर अगर आप इसका इलाज घर की चीजों से करना चाहते हैं तो फिजूल खर्ची क्यों की जाए। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं कुछ ऐसी ही चीजों के बारे में जिनका इस्तेमाल कर आप कफ यानी कि खांसी की समस्या से राहत पा सकते हैं। नंबर 1, शहद। अगर आपको कफ की समस्या है तो दिन में 3 बार शहद को थोड़ा थोड़ा यानी कि 1 या 2 चम्मच करके लेने से राहत मिल सकती है। नंबर 2, नमक पानी से गरारे। कफ की शिकायत होने पर पानी को गर्म करके उसमें चुटकी भर नमक मिलाकर गरारे करना चाहिए, जिससे गले में होने वाली तकलीफ से राहत मिलती है। नंबर 3, सरसों का तेल। सरसों के तेल में लहसुन के कुछ टुकड़ों को डालकर उसे लाल होने तक गर्म करें और उसके बाद उस तेल से छाती व गर्दन को मालिश करने से कफ की समस्या में काफी आराम मिलता है। नंबर 4, अदरक। अदरक आसानी से मिलने वाली चीज है जो ज्यादातर सभी घरों में उपलब्ध होती है। इसका उपयोग भी कफ के निवारण के लिए किया जा सकता है। इसके लिए सबसे पहले अदरक के छोटे से टुकड़े को घी में मिलाकर पानी में 5 मिनट तक उबलने के बाद उस पानी को पीने से खांसी दूर हो जाती है। नंबर 5, गर्म पानी। पीने के लिए हमेशा गर्म पानी का ही इस्तेमाल करें। नंबर 6, गर्म अदरक वाली चाय। गर्म अदरक वाली चाय पिए। गर्म कॉफी भी श्वसन क्रिया को सामान्य रखने में मदद करती है। नंबर 7, ठंडी चीजों से परहेज। कफ की शिकायत होने पर ठंडी चीजों का सेवन नहीं करना चाहिए। नंबर 8, शीतकालीन मौसम के समय जब भी घर से बाहर निकलें, खुद को गर्म कपड़ों से ढक लें, सिर में ठंड ना लगने पाए। इसके लिए टोपी का इस्तेमाल करें। इससे ठंड कानों तक नहीं पहुंचेगी और आपको खांसी से आराम मिलेगा। नंबर 9, आप मुलैठी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये कफ यानी खांसी में रामबाण का काम करती है। तो दोस्तों, ये थे कुछ आसान से घरेलू नुस्खे जिनकी मदद से आप खांसी की समस्या का घर पर ही इलाज कर सकते हैं। तो आप इनका इस्तेमाल करें और अपना एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर करें। आपको आज का वीडियो कैसा लगा ये भी हमें कमेंट कर जरूर बताएं। हम आपसे जल्दी मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ। तब तक आप अपना ध्यान रखें, खुश रहें, स्वस्थ रहें। धन्यवाद।